अस्सलाम वालेकुम और ReviewsPK में खुशामदीद। मेरा नाम अमीर है और दोस्तों अब हम मेड इन पाकिस्तान फ़ोन्स के असल बेनिफिट्स देखने लगे हैं। हमारे पास आज स्टूडियो में एक मेड इन पाकिस्तान फ़ोन है, लेकिन ये वाला इन्फिनिक्स की तरफ से है। इनकी नोट सीरीज़ का हिस्सा है जो कि हमेशा से एक कंपेटिटिवली प्राइस सीरीज़ रही है। इससे पहले हमने नोट 10 प्रो देखा जो कि 30,000 के प्राइस पॉइंट पे मेरे हिसाब से वन ऑफ द बेस्ट फ़ोन्स है जो आप ख़रीद सकते हैं। और ये है उसी का छोटा भाई यानी कि इन्फिनिक्स नोट 10। 6 GB रैम और 128 GB स्टोरेज के साथ ये फ़ोन 27,000 रुपये का है, लेकिन मुमकिन है कि आपको इससे कम में भी मिल जाए। और इसकी स्पेक शीट देख के मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि इस वक्त मार्केट में बजट प्राइस वाले फ़ोन्स में ये फ़ोन वन ऑफ द बेस्ट है। तो चाहे आप एक गेमर हैं या फिर आपको एक ऐसा फ़ोन चाहिए जिस पर आप वीडियो कंटेंट कंज्यूम करें, या इवन अगर आप एक पावर यूज़र हैं तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। और अब चल के शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग को, और वीडियो में आगे चल के बात करेंगे इन्फिनिक्स नोट 10 के फीचर्स पे। और जब तक ये पन्नियाँ शनियाँ उतर रही हैं, अगर आप चैनल पर नए हैं और टेक की वीडियोज़ में दिलचस्पी रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो बॉक्स खोलते ही सबसे ऊपर हैंडसेट है और इसके स्टिकर पे फ़ोन के कुछ मेन फीचर्स मैंशनड हैं। हैंडसेट को एक सेकंड साइड पर रखते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में हमें क्या कुछ मिलता है। बाय द वे यहां अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस में काफी रूम फॉर इंप्रूवमेंट है। तो फोन के साथ कुछ और भी चीजें आती हैं। एक है ये वारंटी कार्ड, और फिर इन्फिनिक्स के एक्स स्पार्क और एक्स क्लब का कुछ मार्केटिंग मटेरियल है, और इनके साथ हैं कुछ एक्सेसरीज जैसे कि ये स्क्रीन प्रोटेक्टर जो कि आपको खुद फ़ोन पे अप्लाई करना होगा, और साथ में है एक सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस। आगे बढ़ें तो बॉक्स में ही हमें 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग ब्रिक मिलती है। जी हाँ दोस्तों, ये फ़ोन फास्ट चार्जिंग के साथ आता है, और इसके साथ है एक USB Type-C केबल। अब ज़रा चेक करते हैं डिवाइस को। तो सबसे पहली चीज तो है इस डिवाइस की साइज। इन्फिनिक्स नोट लाइनअप के बाकी फोन्स की तरह यहां भी हमें एक फैबलेट साइज फोन मिलता है, क्योंकि इसके अंदर 6.95 इंचेस का बड़ा डिस्प्ले दिया गया है। ये एक IPS LCD पैनल है, लेकिन यहाँ सबसे बेस्ट बात यह है कि इस डिस्प्ले का रेजोल्यूशन फुल HD है, यानी कि 1080x2460। यहाँ पिक्सल डेंसिटी क्रिस्प 387 ppi बनती है। डिस्प्ले के ऊपर एक होल पंच कटआउट दिया गया है इस फोन के सेल्फी कैमरा के लिए, और ये फुल HD डिस्प्ले मेरी नजर में इस प्राइस पॉइंट पे एक बड़ा सेलिंग पॉइंट है। अब यहाँ कोई हाई रिफ्रेश रेट तो नहीं है, लेकिन इस प्राइस पॉइंट पे हाई रिफ्रेश रेट और फुल HD रेजोल्यूशन एक साथ किसी भी फोन में हमें नहीं मिलता। यानी कि अमूमन हमारे पास चॉइस होती है कि या तो हम हाई रेजोल्यूशन ले लें या फिर थोड़ा लोअर रेजोल्यूशन और हाई रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले ले लें। अब इन दोनों में से आपकी क्या प्रायोरिटी है, या आपके अपने ऊपर है। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप क्या प्रेफर करते हैं, हाई रेजोल्यूशन या फिर हाई रिफ्रेश रेट। हमारा आज का डिवाइस ब्लैक कलर में है, और ये इन्फिनिक्स नोट 10 पर्पल और एमरल्ड ग्रीन में भी आता है। फोन की बिल्ड पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक की है, और यहाँ बैक हाई ग्लॉस फिनिश में रखी गई है। इस ग्लॉसी फिनिश वाली सरफेस के नीचे कुछ बारीक सी लाइंस और ग्लिटर इफेक्ट भी दिया गया है। अब एक तरफ तो ये हाई ग्लॉस फिनिश काफी चमकदार होती है, लेकिन इस पर फिंगरप्रिंट स्मजेस भी ज्यादा आते हैं, तो ये चीज आपको जहन में रखनी होगी। लेकिन ज्यादातर लोग इस फोन को केस में डाल के इस्तेमाल करेंगे, तो मेरे हिसाब से ये कोई इशू नहीं है। फिजिकल डिमेंशंस में ये फोन बहुत हद तक अपने बड़े भाई इन्फिनिक्स नोट 10 प्रो जैसा है। उसमें भी इतना ही बड़ा डिस्प्ले है, और लंबाई चौड़ाई में भी 19-20 का फर्क है। ये इन्फिनिक्स नोट 10 8.8 मिलीमीटर थिक है, और इसका वजन 207 ग्राम है। अब अगर बटन्स और पोर्ट्स देख लें तो राइट साइड पे फोन का पावर बटन है, और यहाँ भी एक साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, और पहली नजर में तो ये फिंगरप्रिंट सेंसर मुझे बहुत ही रिस्पॉन्सिव फील हो रहा है। पावर बटन के ऊपर इस फोन के वॉल्यूम रॉकर्स हैं। फोन के लेफ्ट साइड पे एक सिम ट्रे है, और जैसे कि आपको इंट्रो में बताया ये फोन पावर यूजर्स के लिए भी है, तो यहाँ फुल ड्यूल सिम सपोर्ट दिया गया है, यानी कि एक डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट है, और इस फोन में आप 2 सिम्स और एक माइक्रो SD कार्ड सब एक साथ लगा सकते हैं। जबकि नीचे वाली तरफ है इस फोन का हेडफोन जैक, माइक, USB Type-C पोर्ट और एक स्पीकर। लेकिन यहाँ इस फोन का एक बड़ा सेलिंग पॉइंट निकल के आता है, और वो हैं इसके स्टेरियो स्पीकर्स यानी कि ड्यूअल स्पीकर्स। तो यहाँ सिर्फ एक स्पीकर नीचे नहीं दिया गया, बल्कि एक स्पीकर ईयरपीस के पास भी दिया गया है। इसके साथ साथ इस फोन में DTS ऑडियो भी है, और ये सारी चीजें मिलके आपको एक अच्छा इमर्सिव किस्म का ऑडियो एक्सपीरियंस देती हैं। ड्यूअल स्पीकर्स का फायदा ये होता है कि जब आप गेमिंग करते हैं या मूवीज देखते हैं तो एक जगह से साउंड आने के बजाय 2 जगह से आ रहा होता है, जिससे आपका एक्सपीरियंस ज्यादा रिच और इमर्सिव फील होता है, और आपकी ऑडियो का वॉल्यूम भी ज्यादा बेहतर होता है। फुल HD रेजोल्यूशन वाले डिस्प्ले के
साथ जब आप स्टेरियो स्पीकर्स को मिला देते हैं तो हमें ओवरऑल एक ज्यादा सुपीरियर कंटेंट कंजम्पशन का एक्सपीरियंस मिलता है। अब अगर बात कर लें Infinix Note 10 की चिपसेट कॉन्फ़िगरेशन और इंटरनल्स की, तो यहाँ हमें MediaTek का Helio G85 चिपसेट मिलता है जो कि 12 नैनोमीटर्स के फैब्रिकेशन प्रोसेस पे बेस्ड है। साथ में Mali G52 GPU है, 6 GB रैम है और 128 GB बिल्ट इन स्टोरेज है। और मैं पिछली वीडियोस में भी बता चुका हूं कि ये Helio G85 इस वक्त 25,000 के आसपास वाले प्राइस पॉइंट पे बेस्ट इन क्लास चिपसेट है। इस प्राइस रेंज के दूसरे कंपेटिटर से कंपेयर करें तो ये प्रोसेसर बिल्कुल टॉप पे आता है। ये एक गेमिंग ओरिएंटेड चिपसेट है, तो इसमें रिस्पॉन्स टाइम्स, नेटवर्क मैनेजमेंट और थर्मल मैनेजमेंट को गेमिंग के लिए ऑप्टिमाइज किया गया है ताकि आपके गेमिंग के एक्सपीरियंस को बेहतर बनाया जा सके। और गेमिंग के अलावा भी ये चिपसेट ज्यादातर लोगों के लिए बहुत अच्छा चलेगा। आपकी डेली यूज एप्स, सोशल मीडिया और वीडियो कंटेंट कंजम्पशन ये प्रोसेसर बहुत आराम से हैंडल करेगा। PUBG इस फोन पे HD ग्राफिक्स और डिसेंट फ्रेम रेट्स पे चलेगी, जबकि कॉल ऑफ ड्यूटी भी ये फोन स्मूथली बिल्कुल आराम से चलाएगा। अब अगर आपने नोटिस किया हो तो यहाँ चिपसेट कॉन्फ़िगरेशन और इंटरनल्स काफी हद तक Infinix Hot 10s जैसे हैं, लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा फर्क है और वो है इसकी बैटरी और चार्जिंग सेटअप में। क्योंकि Infinix Note 10 के अंदर 5000 मिली एम्प आवर की बैटरी है, लेकिन यहाँ हमें 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग साथ मिलती है, जो कि एक बड़ा प्लस पॉइंट है। Infinix Hot 10s में नहीं था, उसके साथ एक 10 वॉट का चार्जर आया था। और मेरे हिसाब से उस फोन का जो सिंगल ड्रॉबैक था मेरे लिए वो था कि उसके अंदर कोई फास्ट चार्जिंग नहीं थी। मुझे खासकर 25,000 वाले प्राइस पॉइंट के आसपास फास्ट चार्जिंग एक बहुत ही किलर फीचर लगता है। और जब आप बड़ी बैटरी वाला एक फोन इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो फास्ट चार्जिंग मायने रखती है। और 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ ये फोन एम्प्टी से हाफ चार्ज में तकरीबन पौना घंटा लगाएगा और पूरी बैटरी चार्ज होने में तकरीबन 2.25 घंटे लगेंगे। इसके साथ साथ 5000 मिली एम्प आवर की बैटरी साइज भी मेरे हिसाब से आइडियल है। इससे आपको बैटरी लाइफ और फोन की थिकनेस में एक अच्छा बैलेंस मिल जाता है। 5000 मिली एम्प आवर से बड़ी बैटरीज अमूमन फोन को थोड़ा ज्यादा चंकी कर देती हैं, जबकि 5000 मिली एम्प आवर्स के साथ ज्यादातर लोगों का 1 से 1.5 दिन तो आराम से निकल जाता है। अगर आपका यूसेज लाइट हो तो शायद इससे ज्यादा भी निकल जाए। लेकिन जहां बात है फोन के वेट की, इसकी थिकनेस की और बैटरी लाइफ की, तो वहां मुझे लगता है कि 5000 मिली एम्प आवर एक स्वीट स्पॉट है। अब अगर बात करें इंटरफेस एक्सपीरियंस की, तो Infinix Note 10 में भी वही इंटरफेस है जो इससे पहले हमने Infinix के फोन्स में देखा है। Android 11 जिसपे Infinix की XOS 7.6 लगी हुई है, जो कि Android का एक बहुत ही हेविली स्किन्ड वर्जन है। इस इंटरफेस के साथ कुछ प्री इंस्टॉल्ड एप्स यानी कि ब्लोटवेयर भी आता है। ऑफ कोर्स आप इन्हें खुद अनइंस्टॉल कर सकते हैं। और यहाँ इस फोन में आपको इधर उधर शायद कभी कभार एड्स भी दिखें, मुझे अभी तक नहीं दिखी। मेरा ख्याल है मेड इन पाकिस्तान वर्जन थोड़ा सा फर्क है, लेकिन अगर आपको एड्स दिखें भी तो भी आप इनको ऑफ कर सकते हैं। इसका तरीका भी बहुत आसान है, मैं पिछली Infinix की वीडियोस में बता चुका हूं। अब आगे बढ़ के बात करेंगे Infinix Note 10 के कैमरा की। तो यहाँ भी हमें दिखने में वैसा ही कैमरा मॉड्यूल मिलता है जैसा Infinix Note 10 Pro के अंदर था। और यहाँ भी कैमरा बम्प काफी छोटा सा है। बैक पे एक ट्रिपल कैमरा सेटअप है जिसमें 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का मोनोक्रोम यानी कि ब्लैक एंड व्हाइट सेंसर है, और साथ में एक क्वाड LED फ्लैश है। जबकि आगे वाली तरफ सेल्फीज के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है और यहाँ आगे भी एक LED फ्लैश दिया गया है। बैक कैमरा का मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग रेजोल्यूशन वही है जो हमारी सारी वीडियोस का होता है, यानी कि क्वाड HD 1440p, जबकि फ्रंट कैमरा का मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग रेजोल्यूशन 1080p एट 30 फ्रेम्स पर सेकंड रखा गया है। तो दोस्तों मेरे ख्याल में ये Infinix Note 10 भी अपने बड़े भाई Note 10 Pro के नक्शे कदम पे चल रहा है। Infinix की नोट लाइनअप की अब एक पहचान बन चुकी है कि इनके फोन्स काफी कंपैरेटिवली प्राइस्ड होते हैं और इनमें आपको बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइजेस नहीं करने पड़ते। और इस Infinix Note 10 में भी हम यही देख रहे हैं, यानी कि एक बड़ा फुल HD डिस्प्ले, बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग, साथ ही साथ बेस्ट इन क्लास चिपसेट, डिसेंट कैमरा और ड्यूल स्पीकर्स। ये फोन मुझे काफी हद तक एक वेल राउंडेड फोन लग रहा है। इसमें कोई भी एक ऐसा फीचर नहीं है जो मुझे लगा हो कि यार ये शायद होता तो बेहतर होता या ये क्यों नहीं डाला, मां सिवाय एक फीचर के, और वो है इसकी बैक। यानी कि मैं प्रेफर करता अगर यह मैट फिनिश बैक होती, लेकिन इसके अलावा आई थिंक Infinix Note 10 25, 26, 27 हज़ार वाले प्राइस पॉइंट पे एक बहुत ही कंपैरेटिव डिवाइस है। और Infinix ने मेड इन पाकिस्तान फोन्स बनाने शुरू कर दिए हैं। ये भी एक खुशाइंद बात है, क्योंकि अब पाकिस्तान में जैसे जैसे लोकल असेंबल्ड फोन्स आते जाएंगे आप देखेंगे कि प्राइस पॉइंट गिरता जाएगा फोन्स का, और हम ऑलरेडी देख रहे हैं। आपके Infinix Note 10 के बारे में क्या ख्यालात हैं, कोई सवालात हैं, कोई फीडबैक है, उन्हें कॉमेंट सेक्शन में जरूर छोड़ दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो उस पर लाइक देना ना भूलिएगा। देखने का बहुत शुक्रिया। इस वीडियो में इतना ही, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।